इस सफाई कर्मचारी औरत की इतनी हिम्मत हो जाती है कि इस बूढ़ी औरत के घर में रहकर इसकी ही बेइज्जती करती है, जो गूंगी होने की वजह से बोल नहीं सकती। इसलिए ये इसका फायदा उठाती है और हमेशा परेशान करते रहती है। इसके कुछ देर बाद इस बूढ़ी औरत का बेटा अपनी पत्नी के साथ आ जाता है, जिसके सामने ये सफाई वाली औरत बहुत भोली बन जाती है कि मानो ये इनकी दादी माँ को कुछ करती ही नहीं है। लेकिन ये नाटक ज्यादा दिन तक नहीं चल पाता, क्योंकि एक दिन जब ये औरत अपने पति को चुपके से इनके घर में खाने के लिए बुलाती है, तो इस दौरान वो लड़की आ जाती है, जिससे डरकर ये आदमी बाथरूम में छुप जाता है और खाने को टॉयलेट में बहा देता है। मगर इतना करने के बाद भी ये उस लड़की से बच नहीं पाता और बाथरूम में ही पकड़ा जाता है, जिसके बाद इसकी पत्नी बहाना बनाकर इसे बचा लेती है। इसके अगले दिन जब ये लड़की रास्ते से अपने पति के साथ आ रही होती है, तो इसका पेट जोर से दर्द करने लगता है, जिसे ये लड़का फौरन ही हॉस्पिटल में भर्ती करवा देता है। जहां जाने के बाद डॉक्टर बताते हैं कि तुम्हारी पत्नी को गंदगी की वजह से डेंगू हो गया है, और फिर ये समझ जाता है कि ये काम उसी सफाई वाली औरत ने ही किया है। जिसके बाद ये लोग उसके पास जाकर कैमरे में रिकॉर्ड हुई सारी वीडियो दिखाते हैं और इसकी गंदी हरकतों की वजह से अपने घर से बाहर निकाल देते हैं। दोस्तों, जा कहां रहे हो? सब्सक्राइब करके जाना।